प्राणायाम जो है बहुत ही कारगर सिद्ध होते हैं खर्राटों से निजात दिलाने में, क्योंकि प्राणायाम एक प्राण को बढ़ाने वाली क्रिया है। दूसरी बात, ज़्यादातर हम ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते हैं जिससे आपके जो श्वास मार्ग जो संकरा हो गया है वह पहले की तरह सहज हो जाएगा। तो सबसे पहले हम करेंगे कपालभाति शुद्धि क्रिया का अभ्यास। कपालभाति के लिए क्या करना है, आपको पद्मासन लगाना है। इस प्रकार पद्मासन लगाइए। अगर नहीं लगता है तो कोई बात नहीं, जिस तरह से आप बैठ सकते हैं उस तरह से बैठें। अब दोनों हाथों को घुटने पर रखें और श्वास भरें और छोड़ें। अब श्वास को बाहर करने के बाद आपको बार बार नासिका से श्वास को बाहर फेंकना है और नाभि को अंदर की तरफ खींचना है। किस प्रकार? इस प्रकार आप बार बार श्वास को बाहर फेंकें और नाभि को अंदर की तरफ खींचें। जिस प्रकार आपको खांसी आती है तो स्वयं नाभि आपके अंदर चली जाती है और श्वास आपके मुंह से बाहर आ रहा होता है। उसी तरह से आपको नाक से श्वास को बाहर खींचना है, फेंकना है और नाभि को अंदर खींचना है। तो चलिए करते हैं कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास। ज़रूरी नहीं है कि इतनी तेज ही श्वास आपकी नाक से बाहर आए, मतलब ध्वनि उतनी ही उत्पन्न हो, हल्की भी हो सकती है और प्रारंभिक अवस्था में ना भी हो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ध्वनि इतनी ही हो। तो आप घबराएं ना, सही तरीके से करें। अधिकतम श्वास को बाहर करें और उड़ान बंद लगाएं। उड़ान बंद क्या? नाभि को अंदर की तरफ खींच लें और गर्दन को झुका लें। अब रुके, अपनी सामर्थ्य के अनुसार श्वास को बाहर करें किया है और नाभि को अंदर खींचा है, गर्दन को झुकाया है और रुक गए। बंद लगाया है उड़ान बंद। रुकिए। अब जब आपको व्याकुलता बढ़ जाए तो पहले गर्दन को सीधा कीजिए, नाभि को ढीला छोड़िए, श्वास भरिए और छोड़िए। तो ये था कपालभाति का अभ्यास। चलते हैं अगले अभ्यास पर। अगला अभ्यास है उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम वास्तव में बहुत ही कारगर प्राणायाम है ENT प्रॉब्लम्स के लिए, अर्थात नाक, कान और गले की समस्याओं के लिए। नाक, कान, गले की समस्याओं के संक्रमण से उज्जाई प्राणायाम पूरी तरह से रक्षा करता है। तो चलिए कैसे करते हैं, सीखते हैं। गर्दन को हल्का सा झुकाएंगे, अपनी जिह्वा को तालू से लगाएंगे, टंग को ऊपर टच कर देंगे पूरा अच्छे से और मुंह को पूरा बंद रखेंगे। अब नाक से धीरे धीरे श्वास भरेंगे और खर्राटे जैसी ध्वनि ही उत्पन्न करेंगे। तो ये जो नकली खर्राटे हैं आपको असली खर्राटों से बचा लेंगे। तो चलिए करते हैं अभ्यास। गर्दन को हल्का सा झुकाएं, जिह्वा को तालू से लगाएं और नासिका से श्वास भरें। जब आप श्वास छोड़ रहे हैं तो भी उसी तरह की ध्वनि उत्पन्न हो रही है, जब आप श्वास भर रहे हैं तो भी खर्राटे जैसी ध्वनि ही उत्पन्न हो रही है। बस बहुत ज़्यादा शक्ति ना लगाएं अपने कंठ में, हल्का प्रेशर लगाएं जिससे ये
ध्वनि धीरे धीरे उत्पन्न होने लगेगी। करते हैं उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास। धीरे धीरे आएंगे वापस। शांत बैठें, अपने गले को सहला लें। अगला अभ्यास है भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास। भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास आपको प्रतिदिन सोने से पहले अवश्य करना है। भ्रामरी प्राणायाम के अभ्यास के लिए आपको पहली दोनों उंगलियां पलकों पर रखनी है, आराम से। तीसरी नाक के नीचे, चौथी ठोड़ी पर। कान अंगूठों से बंद करने और कोहनियां मेरी तरह एकदम आसन के समानांतर होंगी, सीधी। ऐसे करके नहीं करेंगे इसको, ऐसे करके करेंगे। अब कान बंद कर लेंगे, श्वास भरेंगे और 5 बार अभ्यास करेंगे भ्रामरी प्राणायाम का। भरिए श्वास, ओम चैंटिंग करेंगे, मधुर गुंजन करेंगे और उसे अपने अंदर ही सुनेंगे। कानों को ऐसे बंद कीजिए कि बाहर की कोई आवाज आपके कानों के अंदर ना आए, केवल जो आप ध्वनि उत्पन्न कर रहे हैं उसे ही सुने। धीरे से हाथ नीचे, आंखें बंद ही रखें। गहरा श्वास भरें और छोड़ें। फिर से गहरा श्वास भरें और छोड़ें। भ्रामरी प्राणायाम के बाद आप 1 से 2 मिनट का ध्यान करें, जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा, जिसमें आपको केवल अपनी श्वासों पर ध्यान लगाना है। दोनों हाथों को इस तरह से इस अवस्था में रखना है, फिंगर्स को क्रॉस करके। अगर आप चेयर पर या बेड पर भी बैठे हैं तो अपने लेग्स को क्रॉस कर ले और अपने फिंगर्स को क्रॉस कर ले। अब धीरे धीरे नाक से गहरा श्वास भरें और छोड़ें। पूरा ध्यान केवल अपनी श्वासों पर। आप चाहे तो कोई अच्छा म्यूज़िक चला सकते हैं और ध्यान करते हुए उस म्यूज़िक को सुन सकते हैं।
अब धीरे धीरे ध्यान से बाहर आए। दोनों हाथों को उठाएं, घर्षण करें और अपने चेहरे पर लगाएं। उंगलियों के बीच में से देखते हुए नेत्रों को खोलें। तो बात करते हैं भोजन की। भोजन में आपको अंकुरित अनाज अपने अल्पाहार में शामिल करना है। सुबह के नाश्ते में आप अंकुरित अनाज का सेवन करें। इसके अलावा आप अपनी भूख से कम भोजन खाएं। रात को आप कफवर्धक भोजन का प्रयोग ना करें, अर्थात शाम को 7 बजे तक आप अपना भोजन कर लें और भोजन में आप अरबी, चावल, उड़द, केला इस तरह के पदार्थों का सेवन ना करें, क्योंकि ये सारे पदार्थ जो है आपके शरीर में कफ की मात्रा को बढ़ा देते हैं और जब कफ की मात्रा शरीर के अंदर बढ़ती है तो आपकी श्वास नली में जाकर रुक जाती है, उसे अवरुद्ध कर देती है और आपको खराटे जैसी समस्या स्वाभाविक है। इसके अलावा यदि आपके शरीर का वज़न ज़्यादा है तो उसे कम करने का प्रयास करें। दूसरा, आपको अगर उच्च रक्तचाप की समस्या है तो उसे नियंत्रित करें। भोजन हमेशा अपनी भूख से थोड़ा कम खाएं, जिससे आपके शरीर में वात, पित्त या कफ से किसी प्रकार का विकार उत्पन्न ना हो। तो इस तरह अपने भोजन में थोड़ी सी सावधानी बरतकर आप खराटे की समस्या को भगा सकते हैं। अब बात करते हैं आज के घरेलू नुस्खे की। आज का घरेलू नुस्खा है लेवेंडर ऑयल। लेवेंडर ऑयल को आपको अपने नाक के आसपास लगाना है और फिर उसकी खुशबू जो आपके नाक में जाएगी तो उससे आपको खराटों में आराम मिलेगा, अर्थात निजात पा सकते हैं आप। लेवेंडर ऑयल बाज़ार में आसानी से उपलब्ध है। यदि लेवेंडर ऑयल आपको नहीं मिलता है तो आप सरसों के तेल की कुछ बूंदें नाक में डालें। पहले आप टेस्ट करें कि आपको वो ठीक लग रही है या नहीं, तो सिर्फ 1-1 या 2-2 बूंद ही अपने नाक में किसी ड्रॉपर से डालें। यदि आपको ठीक लगता है, कोई समस्या नहीं है, तो आप 3 से 4 बूंद अपने नाक में तेल की डाल सकते हैं, सरसों के तेल की या फिर गाय के घी की। लेवेंडर ऑयल आपको सिर्फ नाक के आसपास लगाना है। इसके अलावा यदि आप शुद्धि क्रियाओं में विश्वास करते हैं तो आपको जल नीति और रवण नीति के अभ्यास से खराटों में बहुत आराम मिलेगा। जल नीति और रवण नीति आपके नासिका से अवरुद्ध मार्ग को खोल देते हैं और सभी तरह के संक्रमणों को हटा देते हैं। तो अब बात करते हैं आज की हस्त मुद्रा की। आज की हस्त मुद्रा है आदि मुद्रा, जो कि बहुत आसान है। आपको सिर्फ अंगूठा अंदर करके अपनी मुट्ठियों को बंद करना है। इस तरह से बंद करके आपको 5 से 10 मिनट इस मुद्रा का अभ्यास करना है। आंखें बंद कीजिए और गहरा श्वास भरिए और छोड़िए। तो ये थी आदि मुद्रा, जो आपको दोनों हाथों से लगानी है। यदि आपका एक हाथ बिजी है तो आप एक हाथ से भी लगा सकते हैं, लेकिन उसका समय उसको बढ़ा दीजिएगा। आप विशेष तौर से ध्यान रखें कि यदि आप खराटे की समस्या से ग्रसित हैं तो आपको कूलर या पंखे या फिर एसी में इस तरह से नहीं सोना है कि उसकी जो डायरेक्ट हवा है वह आपके चेहरे पर आए। अगर ऐसा ही है, ऐसी स्थिति बन ही रही है, तो आप करवट लेकर सोएं, जिससे कि उसकी ठंडी हवा आपके चेहरे पर डायरेक्ट ना लगे। इसके अलावा आप नियमित रूप से रात को भाप लेकर सोएं, जिससे आपका जो श्वास मार्ग है जो अवरुद्ध हो गया है वह खुल जाए। नाक, कान, गले की समस्या के संक्रमण से आपको बचना होगा, जिससे आप खराटे की समस्या से बच पाएं। इसके अलावा आप अपने गले की मालिश करें प्रत्येक दिन। इस तरह से हाथ से दाएं, आगे से ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर और दाएं से बाएं, बाएं से दाएं। थोड़ा तेल अपने हाथ में लगाएं और प्रतिदिन गले की मालिश करें। रात को सोने से पहले भाप लें और पानी का सेवन अधिक मात्रा में करें। आशा करते हैं कि इन उपायों से आप खराटे की समस्या से बाहर आ पाएंगे।
तो चलते हैं अपने आज के सुविचार पर। आज का हमारा सुविचार है कि आपका जो स्वस्थ शरीर है वह सबसे बड़ा उपहार है और स्वास्थ्य आपकी सबसे बड़ी संपत्ति है। तो आशा करते हैं आप अपने संपत्ति को संभाल कर रखेंगे। आज की श्रृंखला में बस इतना ही। अगली बार मिलेंगे। नमस्कार। PMC हिंदी बदले जीवन।